रेडी हो एकदम ल रेडी फर थर्मल बाथ है रेडी फर थर्मल बाथ ओके रेडी डे 2 ल भाइ रेडी भयो लेट्स गो फर थर्मल बाथ। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को फिर से स्वागत है। आज हम जाकोबाने के एक फेमस प्लेस कास्पर बीच जा रहे हैं फिर से। कल हम लोग जाके आए थे ये जो प्रभु की स्ट्रीट शाम को, और आज हम जा रहे हैं जाकोबाने के ये जो कास्पर बीच। ये जगह अपनी केबल कार्स, माउंटेन्स और वहाँ के बर्फीले पहाड़े इस वक्त तो ये सब के लिए वो मशहूर हैं। तो चलिए देखते हैं, आप लोगों को भी दिखाते हैं। चलिए, तो जहाँ में हम लोग अपार्टमेंट लिए थे वहाँ से लगभग आधे घंटे की सफ़र करना पड़ा हम लोगों को यहाँ आने के लिए। और फाइनली हम इस वक्त पार्किंग पे आ गए। कुछ नहीं, इस जगह के लिए कुछ नहीं, इस जगह से ऊपर की और 2 किलोमीटर जाना पड़ता है, लेकिन वहाँ गाड़ी नहीं जा पाएगा, पार्किंग नहीं है वहाँ पर। तो हमें हमारे गाड़ी यहाँ पर पार्किंग लगाना पड़ता है, ये कुछ नहीं इस पर। और उसके बाद हम यहाँ से चल के जाएंगे 2 किलोमीटर, और आप उसके बाद देखते हैं वहाँ क्या होते हैं। चलिए। यस आओ आओ आओ। हाँ तो लो, 2 किलोमीटर चलने के बाद हम आ चुके हैं कोचनीच कास्परी वुड्स के गेट पे। और हमें अब यहाँ से केबल कार लेना होगा। केबल कार चढ़ के जाना पड़ेगा ऊपर। तो कुछ लोग यहाँ से चल के हाइकिंग करके चलते हैं, लेकिन हमारे पास वक्त नहीं है उतना। तो हम 3 दिन की छुट्टी में आए थे, तो इसीलिए हम यहाँ से जाएंगे केबल कार होके, और वहाँ पे थोड़ा वहाँ के नज़ारा देखकर फिर से वापस आ जाएंगे। मुतने का जगह तो मिलेगा ना भाई। देखो ना इधर उधर कहाँ मुतने का, देखो इधर उधर कहाँ होगा टॉयलेट। चल रुको, अंदर में होगा। Внутрь, может, зайдем? Zapraszam do wspólnej podróży. Nabywane są turpasy i skipasy, które są w chwili zakupu znajdować się bezpośrednio przed kasą. Osoby posiadające wcześniej zakupione turpasy zapraszam do wyjścia po lewej stronie. हाँ तो ये लो, हम फिर से आगे बढ़े गेट की तरफ केबल कार के लिए। हाँ जी, तो हम पहुंचे गेट। अब यहाँ पे हमें हमारे जो टिकट है वो स्कैन करना पड़ता है, जो कि पास होने के लिए गेट। टिकट जो है हमने कल ही काटे थे, तो ले लिया था ऑनलाइन। तो मेरी सलाह आप लोगों को ये है कि अगर आना आ गए तो आप लोग टिकट 1 हफ्ते पहले, 2 हफ्ते पहले ही बुकिंग कर दीजिएगा। हमारे नसीब अच्छे थे कि हमने टिकट 1 दिन पहले ले लिया, तो हमें मिल गया, वरना मुश्किल हो जाता है मिलने के लिए। और यहाँ देख सकते हैं लाइन्स, यहाँ स्लो करके जाते हैं लोग। तो हमारी बारी आएगी, तो चलिए ऊपर चलते हैं, और उसके बाद थोड़ा रुक के हम हमारे टर्न को वेट करते हैं। How do you like this?
ओहो यार, कम कम, आवर पीपल कम. अभी हम कास्पुरी ब्रिज केबल कार में हैं और जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं व्यू और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल होते जा रहे हैं, लेकिन फॉगी के कारण उतना क्लियर व्यू नहीं दिखाई दे रहा है. आज चारों तरफ फॉग देख रहे हो आप लोग, मगर यहाँ ना क्लियर वेदर में यहाँ व्यूज़ अमेजिंग होते हैं, लेकिन फॉग के साथ ये एक्सपीरियंस बिल्कुल अलग ही फील दे रहा है आज भी. The Tatra Mountains are the only Alpine mountain range in Finland. Compared to the Alps, they occupy a rather small area. The men who the population go to the other side of the building to take the second part to Kaspia River towards the Tatras. तो यहाँ जो है हमें 2 केबल कार बदलना पड़ता है ऊपर जाने के लिए, तो हम वहाँ नीचे से आ गए यहाँ आधे रास्ते तक, और यहाँ से जो है और एक केबल कार हमारे लिए वेट कर रहे हैं, तो हम इस केबल कार से फिर से ऊपर की ओर चलेंगे. Я ты строй. Нет опций. Budowania stacji pośredniej na myślenickich torach. Historia kolei na Kasprowy Wielki jest bardzo ciekawa. Inicjatorem jej powstania był Aleksander Bobkowski, popularyzator narciarstwa zjazdowego i ówczesny minister komunikacji. Kolej już po wejściu z peronu, już w sklepach jednej stacji znajdziecie चलिए फाइनली टॉप पे आ चुके हैं हम लोग. अब देखना पड़ेगा क्या सीन है बाहर के. चलिए आइए. यहाँबाट स्केटिङ हान्ने होला नि. स्केटिङ हान्ने भयो थाहा पाएँ नि. भयो हामी सक्दैन अब. म त हामी त बुझ्यो नि त. ओहो वाउ. हर ट्रिप में क्लियर व्यू हो ऐसा जरूरी नहीं है. कभी कभी फॉगी वेदर ही जर्नी का यादगार बना देता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे. Go, go.
भाइ हिँडेको लोक भाइ लोक भाइ मैं जाके आएगा भाई मैं जाके आएगा भाई काटाहरू सकेन माथि जाने म त पुगेर आउँछु माय गॉड कम ऑन ताना भाइ त्यसलाई ताना मेरो चस्मै लगिदियो यार यहाँ दुईटा जस्तो थियो अनि एउटा त्यसले लगिहाल्यो अरू ओ फाइनल्ली ए लग्यो यार गरे यार जग्गा छ म यहाँ गयो तल लड्यो भने फेरि गएको हुन्छ भाइ विचार गर्नुपर्छ यहाँबाट केही देख्दैन भाइ ल यो भिडियो मलाई देखाऊ ल थ्याङ्क यू सो मच ड्रिङ्कको बाटो चाहिँ आयो इधर थ्याङ्क यू भाइ अलि उता जाने कम यता नचिप्लै सिधै तल पुग्छ फेरि भाइ यताबाट तल जाने हो आऊ इधर वाह आज व्यूज़ उतना क्लियर नहीं था फॉग की वजह से, लेकिन काश्मीर व्यूज़ हर वेदर में स्पेशल है। तो वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।